हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं प्रणव और आपका स्वागत है आप स्किल एजुकेशन में। और आज इंग्लिश के डेली डोज में हम डिस्कस करेंगे कि खर्राटे को इंग्लिश में क्या कहते हैं। देखिए, खर्राटा एक ऐसी प्रॉब्लम है जिसको सभी ने अपनी लाइफ में कभी ना कभी ज़रूर बियर किया है। तो खर्राटे को पर्टिकुलरली इंग्लिश में हम कहते हैं स्नोर। इसको हम कहते हैं स्नोर। देखिए, लिखा हुआ SNORE, स्नोर। और अगर कोई खर्राटे ले रहा है तो उसको कहते हैं स्नोरिंग। I cannot sleep beside you because you are snoring high। तुम बहुत तेजी से खराटे ले रहे हो इसलिए मैं तुम्हारे बगल में नहीं सो पाऊंगा। Friends, if you like the video, please do like and subscribe. Thank you for watching this video. Have a very nice day.